भी खांसी और जुकाम से परेशान हैं? तो जानिए कुछ आसान घरेलू उपाय जो आपको जल्द राहत देंगे। टिप्स 1, गुनगुना पानी पीने से गले की सूजन कम होती है और खांसी में आराम मिलता है। टिप्स 2, अदरक और शहद का मिश्रण पिएं, ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है और सर्दी खांसी से राहत दिलाता है। टिप्स 3, गर्म पानी से नमक के गरारे करें, इससे गले की जलन और खांसी में आराम मिलता है। टिप्स 4, भाप लें जिससे नाक और गले के मार्ग खुल जाते हैं और श्वसन में राहत मिलती है। टिप्स 5, आप भी इन सभी उपायों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें और स्वस्थ रहें।